Help me for 100k subscriber. Help me for 100k subscriber. हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है टेक्निकल यूट्यूब चैनल। दोस्तों यहाँ पर मेरे सामने है एचपी का प्रिंटर, एचपी लेजरजेट 1102 मॉडल का प्रिंटर है। और इस प्रिंटर में यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है कि यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर इसका साउंड है वो गड़बड़ा आता है और थोड़ा सा अच्छी तरह का साउंड नहीं आता है। और उसके बाद यहाँ पर प्रिंट सही दे रहा है, ये प्रिंट में कोई इशू नहीं है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा साउंड प्रॉब्लम है। यहाँ पर क्या प्रॉब्लम है जिसकी वजह से इस तरह से यहाँ पर प्रॉब्लम है, आपको दिखाने वाला हूँ। ठीक है, यहाँ पर आपको एक प्रिंट प्लेस करके दिखाऊंगा, प्रिंट सही है। ठीक है, पावर ऑन कर दिए, ये देखिए इससे साउंड नहीं है, ये देखिए अच्छी तरह का साउंड नहीं दे रहा है। तो दोस्तों इसके बाद मैं यहाँ पर पेज एक दो पेज यहाँ पर डालता हूँ और पेज डालने के बाद यहाँ पर प्रिंट करके भी आपको दिखाऊंगा। यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर कुछ निकल है, यहाँ बराबर से मैं यहाँ पर डेटा केबल जोड़ता हूँ। यहाँ पर डेटा केबल को यहाँ पर कनेक्ट करता हूँ और उसके बाद यहाँ पर प्रिंट करता हूँ और प्रिंट करके यहाँ पर पूरा इस तरह का यहाँ पर साउंड देता है। यहाँ पर मैं टेस्ट प्रिंट का कमांड देता हूँ। देखिए टेस्ट प्रिंट का कमांड दे दिया मैंने और यहाँ पर किस तरह से इसका साउंड दे रहा है। ठीक है, प्रिंट क्वालिटी सही है, लेकिन प्रिंट क्वालिटी सही है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर साउंड में प्रॉब्लम है। तो यहाँ पर गियर अगर ड्राई हुआ है तो भी इस तरह का प्रॉब्लम आता है। ठीक है, तो ड्राई गियर कोई छुटा है तो भी इस तरह का प्रॉब्लम आता है। तो जो है मैं यहाँ पर उसका फटाफट यहाँ पर ठीक करता हूँ। ठीक है, यहाँ पर पावर कर दिया और फिर आपने केबल को डिस्कनेक्ट कर दिया और फटाफट से यहाँ पर जितने भी स्क्रू है मैं फटाफट से खोलता हूँ। ठीक है, और सभी चीज़ों को मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, यहाँ पर ऑयल करता हूँ। यहाँ पर फटाफट में यहाँ पर सभी को यहाँ पर ओपन कर रखा हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर क्या क्या प्रॉब्लम है और खाना पे इशू क्या है। देखिए यहाँ पर गियर का हिस्सा और गियर का हिस्सा देखिए मैंने पूरी तरह से यहाँ पर ड्राई है। तो यहाँ पर कार्ड से बताऊँ, यहाँ पर गियर में बताऊँ कार्ड से
यहाँ पर हम देखेंगे देखिए कैसे पूरी तरह से ड्राई है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर हम लगाएंगे ब्रिज, और ब्रिज लगाने के बाद ये संतुष्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा ये ठीक है। और यहाँ पर पहली बार हम क्लिक करेंगे, यहाँ पर करेंगे, यहाँ पर इसको सब निकालेंगे और यहाँ पर हम करेंगे, यहाँ पर ब्लोर करेंगे। ब्लोर से एक बार जितने भी यहाँ पर डस्ट है सबको हम हटाएंगे। ठीक है, हमको क्लीन करने पर उसके बाद यहाँ पर हम वॉल्यूम करेंगे। तो यहाँ पर जो हमारा यहाँ पर साउंड करते हैं तो सब हो जाएगा। यहाँ पर सब यहाँ पर करते हैं वॉल्यूम। ठीक है, यहाँ पर इसको हम फर्स्ट में ब्लोर से साफ करेंगे, क्लियर करेंगे। ठीक है, जितने भी यहाँ पर वॉल्यूम थे सब हटाएंगे यहाँ से। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर हम करेंगे हम इसको लेकर जा रहे हैं। दोस्तों यहाँ पर इसको मैं दिखा रहा हूँ साफ करके। तो यहाँ पर मैंने सब कुछ यहाँ पर क्लियर कर दिया। ठीक है, यहाँ पर क्लियर होने के बाद यहाँ पर ये रहा हमारा ब्रिज। ठीक है, हम इसको धीरे धीरे सभी तरह से लगाएंगे, सभी लगाएंगे। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा कपड़ा का साउंड आ रहा है यहाँ पर हमारा। ठीक है, यहाँ पर हम इसको थोड़ी सी इस तरह से करेंगे। तो यहाँ पर जितने भी क्लियर से सभी में हम यहाँ पर हल्का सा यहाँ पर लगाएंगे। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर हमको तो दोस्तों यहाँ पर जितना भी केस है सभी में इस तरह से हम लगाएंगे, हल्का सा, ज़्यादा तरह से नहीं बनाएंगे, यहाँ पर हल्का सा लगा हुआ है। ठीक है,
इस तरह से मैं यहाँ पर सभी गियर में यहाँ पर ये लगा दिया चलिए, ठीक है। तो ये लगाने के बाद हम फटाफट से क्या करेंगे, यहाँ पर इसको इंस्टॉल करेंगे। यहाँ पर सब कुछ को सबको सभी को अपने अपनी जगह में यहाँ पर इंस्टॉल करेंगे। इसलिए हम यहाँ पर तो यहाँ पर फटाफट से यहाँ पर अपने अपने जगह में यहाँ पर सभी लोग यहाँ पर डालेंगे, इसको यहाँ डालेंगे और ये वाला जो यहाँ पे डालेंगे और ये इसमें यहाँ पे होगा, ठीक है। इस तरह से यहाँ पर लगा देना चाहिए, ठीक है। इस तरह से होने के बाद अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर ये वाला कवर को लगाएंगे यहाँ पर। यहाँ पर इसको डालना है, इसको डालना है यहाँ पर, इसको इसको से अब यहाँ पर हमारा सही हो गया, तो ये वाला जो हमें मिस्टेक है, ठीक है। अब हम यहाँ पर देंगे इस तरह से लगाना है और यहाँ पर फटाफट जितने भी इसको यहाँ सभी को यहाँ पर लगाएंगे, ठीक है। तो उसके बाद हम एक और मिस्टेक कर दिए यहाँ पे एक और कैंसिल कर दिया। यहाँ पर हमारा मिस्टेक हुआ, ये दाल में मिस्टेक हो गया था, ठीक है। ये नहीं डालेंगे क्योंकि हमारे यहाँ पर काली दाल में और निकालने में यहाँ पर निकल गया है, तो इसको भी हम डालेंगे, ठीक है। यहाँ पर कहाँ पर डालना है इसको यहाँ पर डालना है, ठीक है।
इस तरह से हमको इस सब कुछ यहाँ पर लगा दिया, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ी सी मैं यहाँ पर अपना हाथ को सीधे कर लेता हूँ। यहाँ पर इसको लगाने के बाद यहाँ पर इसको अपने आप डालेंगे। और जितने भी यहाँ पर इसको हटाए हम सभी लगाएंगे। यहाँ पर इतना कर दिया। यहाँ पर इतना होने के बाद यहाँ पर मैं आपको इसी कंडीशन में यहाँ पर किस तरह दिखाऊंगा, यहाँ पर इसका साउंड किस तरह का है, ठीक है। तो यहाँ पर पावर अभी मैं ऑन करता हूँ, अभी काट से डाल देता हूँ। अभी बाहर कितना है इसमें लगा देता हूँ। और यहाँ पर हम क्या करेंगे, पावर दे देंगे। तो इस कंडीशन के यहाँ पर ब्लैक टेस्ट भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर टेस्ट करेंगे और यहाँ पर साउंड का क्वालिटी अच्छी होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर उसके बाद यहाँ पर पावर ऑन करता हूँ। यहाँ पर हमारा ये इसको दबाना होगा। फिर मैं यहाँ पर सामने थोड़ा सा है तो देख रहा है क्या है। ठीक है।